ऐसे कई विमान हैं जो दुनिया में रहस्यमय तरीके से गायब हो गए हैं। मलेशिया एयरलाइंस फ्लाइट MH370 2014। यह विमान कुआलालंपुर से बीजिंग जा रहा था जब यह गायब हो गया। इसके गायब होने के कारण अब तक स्पष्ट नहीं है और इसकी खोज कई वर्षों तक जारी रही, लेकिन विमान का अधिकांश हिस्सा अभी तक नहीं मिला है। फ्लाइट 19 यह एक समूह का नाम है जो 1945 में एक प्रशिक्षण मिशन के दौरान फ्लोरिडा के बरमूडा त्रिकोण क्षेत्र में गायब हो गया था। इसके साथ ही एक खोजी विमान भी गायब हो गया जिसे फ्लाइट 19 के खोजी मिशन के लिए भेजा गया था। इस घटना को बरमूडा त्रिकोण का हिस्सा माना जाता है। मिसिंग फ्लाइट 304 1970 के दशक में बरमूडा त्रिकोण में गायब हुए एक अन्य विमान का नाम, जिसके बाद कभी उसका कोई सुराग नहीं मिला। इन मामलों में से कई की खोज जारी है और इनके रहस्यों को सुलझाने